इनफर्मेशन कराई करेक्ट धराधरी करने टाउन गला दीपर बेलू गोटे कॉन्फिडेंशियल सोर्स खबर मिलता है करेक्ट ट्रांसपोर्ट होते गोटे टीम टे फॉर्मेशन करके एप्रिहेंड कराला गाड़ी धराला जो थे 2 जन लोक डिटेन्ड अच्छा पाखर फोटो लोड थी 800 टी करेक्ट फोटो जब्ती करा मजिस्ट्रेट उपस्थित समस्त फॉर्मालिटीज कराला 21B NDPS एक्ट केस रुजु आज फॉरवर्ड करा जगार को चालान हो सन्देह कर तोरा लाइन रो हमरो टाउन मझी को आसुवा बेले एप्रिहेंड कौन कौन जबत होते टंका जबत टंका विभिन्न डिनोमिनेशन रो 3000 पाखापाखि जबती होती एस्कॉप कफ सिरप बोतल 800टा जब्ती गोटे स्कूटी ऑटो मोबाइल फोन जब्ती कराई जनकर ना दिलीप दीप संहरापल्ली आउ जड़े प्रभात बाग टांगरपड़ार तोरा आगु भी माने व्यापार करते आगु केबे धरा पड़ी ना तेणु या फर्दर इन्वेस्टिगेशन कोर्ट चालान कोर्ट चालान